Now see that. अब सारी पॉइंट्स हम डिस्कस करेंगे वन बाय वन. टाइप एंड वैरायटी. इट इज अ साइन ऑफ एलिमेंट. We already discussed that in the limbs, we have mostly the synovial joints. Because we need a movement here. In the upper limb or in the lower limb, we need a movement. So joints and synovial joints, you know that these are the freely moving joints. हमने तीन टाइप्स के joints किए थे, fibrous, cartilaginous, and synovial, depending upon the degree of the movement. फाइब्रस जिन पे को मूवमेंट बहुत ही ना होने के बराबर है, नहीं होती. और कार्टिलेजिनस जिनमें लिटिल बिट मूवमेंट होती है, नहीं होती है, थोड़ी बहुत होती है. बट साइनोवियल जॉइंट्स फ्री मूवमेंट्स. अच्छा, वैरायटीज की क्या है? अब साइनोवियल जॉइंट्स में भी मुख्तलिफ टाइप्स हैं. एलिप्साइड, हिंज, बॉल एंड सॉकेट, कंडाइलॉइड, बहुत से इसके जो है वो होते हैं. तो दिस जॉइंट, इट इज अ बॉल एंड सॉकेट जॉइंट. हाउ बॉल एंड सॉकेट जॉइंट? व्हेन वी लुक एट दिस, दैट सॉकेट इज फॉर्म्ड बाय द ग्लेनॉइड फोसा. यू कैन सी दिस ग्रीनिश ग्लेनॉइड फोसा. And the ball is formed by head of the humerus. Do you see this head of humerus is four times larger than the area of the glenoid fossa. So in any position of the joint, one fourth of the head of the humerus, or one third. Some books say it is three times larger, some say four times larger to the glenoid fossa. So one third or one fourth of the head of the humerus is in contact with the glenoid fossa in any position of the joint. Okay? So moving forward, see this one. This is the glenoid fossa of the scapula. Pear-shaped cavity. Pear-shaped fossa. You can see here. And this is forming the lateral angle of the scapula. You can see here, this one. This is the glenoid fossa, shallow fossa. Agar deep ho jaye to phir isko cavity kahenge. Ye deep nahi hai, shallow fossa hai. Okay, so this is the glenoid fossa. You can see here. And this is the head of the humerus, which actually is accommodated inside this. So this is the type and variety we discussed. This is the third one point, the articular surfaces. This glenoid fossa, which is pear-shaped fossa, it is covered by the hyaline cartilage, the typical synovial joint, the point for the typical synovial joint. Typical synovial joints having some important points that they are covered by hyaline cartilage, having synovial membrane, synovial fluid, covered by the capsule. So this is one of those common points for the synovial joint, that it is covered by the hyaline cartilage. If any point is differentiated, कोई एक point अगर differentiate हो, तो वो जो joint है वो होता synovial है, मगर वो atypical हो जाता है. जैसे आपका स्टेनोक्लेविकुलर ज्वाइंट है या एक्रोमियोक्लेविकुलर ज्वाइंट है, उनके बीच में जो डिस्क है वो साइनोवेल, एक तो डिस्क है वो जो है फाइब्रस कार्टिलेज, जो फाइब्रस कार्टिलेज, जो कार्टिलेज बीच में पड़ा हुआ वो फाइब्रस है. हालांकि जो साइनोवेल ज्वाइंट की टिपिकल जो पॉइंट है वो है कि साइनोवेल ये हाइलैंड कार्टिलेज प्रेजेंट हो, उसमें जो है फाइब्रस कार्टिलेज है. अगर कार्टिलेज डिफरेंशिएटेड है तो वो एटिपिकल साइनोवियल जॉइंट हो जाएगा, टिपिकल नहीं होगा. ठीक है, सो सी हियर अगेन द आर्टिकुलेटिंग सरफेसेस, दैट दिस इज द ग्लेनॉइड फोसा, फोर टाइम्स आर थ्री टाइम्स स्मॉलर देन द हेड ऑफ द ह्यूमरस. यू कैन सी दिस इज द हेड ऑफ द ह्यूमरस. ओके, I'll try my best, inshallah. Today I am making a video regarding the humerus and the scapula both, and I'll share on my YouTube channel.
What you have to do, you have to subscribe and see those videos. Okay? Now see, this is the Gilead fossa, pear-shaped fossa here. It is lying here. It is covered by the hyaline cartilage. This hyaline cartilage is thick in the center and thin at the periphery. Okay? You can see here. This is the Gilead fossa and this is the head of the humerus. This one is the head of the humerus. And see that how large it is. It is from here to here. It is how large. And see that how similar one this Gilead fossa. But again, then you can see here. This one, pear-shaped Gilead fossa. It is directed upward, forward, and laterally. The direction of the Gilead fossa is upward, forward, and laterally. And so the head of the humerus, direction of the head of humerus is opposite. Means that if it is upward, Gilead fossa is upward, the head of humerus is downwards. If it is forward, Gilead fossa, then the head of humerus is backwards. If Gilead fossa is facing laterally, head of humerus is facing medially. It has opposite direction, so they meet each other to form the shoulder joint. So hyaline cartilage, it is thin in the center. Thin in the center and thick at the periphery. In the center, it is thin, and periphery, it is thick. But अब एक और चीज आप देखें कि ग्लिनोइड फोसा जो आपका है वो शेलो फोसा है, छोटा सा है. अगर हेड ऑफ ह्यूमरस इसके साथ मिले तो क्या होगा कि वो डिस्प्लेस हो सकता है, क्योंकि वो बड़ा है, क्योंकि वो बड़ा है. अब इसको डीप बनाना पड़ेगा, फोसा को कैविटी बनाना पड़ेगी. तो नेचर ने क्या किया कि यहां पर जो है एक फाइब्रो कार्टिलेजिनस रिम दी, जो इट इज अटैच्ड ऑन द मार्जिन्स ऑफ द ग्लिनॉइड फोसा. फाइब्रो कार्टिलेजिनस रिम जो ग्लिनॉइड फोसा के मार्जिन्स पे अटैच है. ओके? और वो क्या करेगी कि वो ग्लिनॉइड फोसा के मार्जिन से लेकर हेड ऑफ ह्यूमरस को क्रॉस करके नेक तक चली जाएगी. ये नेक है ह्यूमरस का. ऐसे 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 कवर करेगी, ऐसे कवर करेगी. ठीक है? दिस इज कॉल्ड एज, ये जो फाइब्रो कार्टिलेजिनस रिम है जो अटैच है ओवर दिस. अब ये देखिए यहां से, अब ये जो रिम अटैच है ये ऐसे जाएगी और ये ऐसे जाएगी, तो क्या होगा, ये बड़ी एक कैविटी बन जाएगी. नाउ इट इज ग्लिनॉइड कैविटी. दिस फाइब्रो कार्टिलेजिनस रिम, क्योंकि इसमें फाइब्रस पोर्शन भी है, उसमें कार्टिलेजिनस पोर्शन भी है, इसीलिए इसको फाइब्रो कार्टिलेजिनस हम कहते हैं. दिस इज कॉल्ड एज ग्लिनॉइड लेब्रम, ग्लिनॉइड लेब्रम. ओके? व्हिच इज अटैच्ड ओवर हियर, दिस वन ये इसको डीपन करती. फाइब्रस पोर्शन भी है और कार्टिलेजिनस पोर्शन भी है. कार्टिलेजिनस क्योंकि इसको हार्ड प्रोवाइड करना है, फाइब्रस क्योंकि इसको सॉफ्ट रखना है ताकि इसकी जो है मूवमेंट हो सके. ठीक है? सो यू कैन सी हियर, ये ग्लिनॉइड फोसा जो हमने पहले डिस्कस किया. नाउ ग्लिनॉइड फोसा डीपन बाय फाइब्रो कार्टिलेजिनस रिम ऑफ ग्लिनॉइड लेब्रम. ग्लिनॉइड लेब्रम इसके मार्जिन पे अटैच होती है. ओके? अब आप ग्लिनॉइड कैविटी में ऊपर देखें, यहाँ पर सुप्रा ग्लिनॉइड ट्यूबरकल होता है, इंफ्रा ग्लिनॉइड ट्यूबरकल, ये हम आगे डिस्कस करते हैं इसको. सो सी हियर दैट, कैन सी हियर, दिस इज ग्लिनॉइड फोसा. और ये जो मार्जिन पे ये अटैच है, ये आप देख रहे हैं, ये वाला जो मार्जिन पे अटैच है, दिस इज ग्लिनॉइड लेब्रम. अब कैविटी डीप हो गई, कैविटी डीप हो गई तो हेड जो है उसमें अकोमोडेट हो जाएगा. आप
ये देखिए यहाँ पर, ये तो पूरे का पूरा ये जो शोल्डर आर्टिकुलेशन जो है यहाँ पर स्केपुलोथोरेसिक जॉइंट मसल्स के थ्रू जॉइंट है, एक्रोमोक्लेविकुलर जॉइंट, स्टेनोक्लेविकुलर जॉइंट, ग्लिनोह्यूमरल जॉइंट, ये शोल्डर कॉम्प्लेक्स ये बनता है यहाँ पर, ठीक है। चार जॉइंट्स है यहाँ पर आपके जो है, स्टेनोक्लेविकुलर, एक्रोमोक्लेविकुलर, स्केपुलोथोरेसिक और ग्लिनोह्यूमरल, जो शोल्डर जॉइंट जिसको हम कहते हैं, ये शोल्डर कॉम्प्लेक्स है यहाँ पर। अब यहां पर आप देखें कि दिस इज द ग्लिनोइड फोसा, दिस वन इज द ग्लिनोइड फोसा, ये वाला, एंड दिस इज द हेड ऑफ द ह्यूमरस, और यहां से ये मार्जिन से जो अटैच है ग्लिनोइड लेब्रम। अब ग्लिनोइड लेब्रम मार्जिन से अटैच होकर यहां तक, नेक तक तो जाती, अटैच नहीं होती अगर ग्लिनोइड लेब्रम, क्योंकि फाइब्रस नहीं है ओनली, इट इज फाइब्रो कार्टिलेजिनस, कार्टिलेजिनस भी है, अगर ये अटैच हो जाए तो कार्टिलेज तो इधर उधर मूव नहीं करेगा, ये तो फिक्स हो जाएगा, फिर तो मूवमेंट ही नहीं होगी। और शोल्डर ज्वाइंट की पिक्युलरिटी ये है कि इट इज द मोस्ट मोबाइल ज्वाइंट ऑफ द बॉडी, सबसे ज्यादा मूवमेंट यहाँ पर होती है। प्लीज बेटा माइक बंद कर देते हैं, ओके। सो Now, yes, you can see here, this is the glenoid labrum here, it is attached over here, और फिर ये इसको shallow fossa को deep cavity बना देता है, ठीक है। इस तरह से है कि हाथ आप सीधा रखें तो आपको shallow fossa का, हाथ को आप deep करेंगे, आप flex करेंगे fingers को, तो आपकी cavity बन जाएगी। तो ये इस तरह से ये cavity यहाँ पर बनती है, ठीक है, और ये डीपन हो जाती है। देखिए ग्लिनोइड फोसा, अब ये लेब्रम है, ये लेब्रम, अब लेब्रम जो चारों तरफ आ गया तो कैविटी बड़ी बन गई, डीप बन गई, और ये डीप कैविटी क्या करेगी कि ये अकोमोडेट करेगी हेड ऑफ ह्यूमरस को, ठीक है। अब उसके लिगामेंट्स हम डिस्कस करते हैं, हमने टाइप डिस्कस की, synovial type, variety, ball and socket, articular surfaces, glenoid fossa or head of humerus, हमने डिस्कस किया, ठीक है। अब आगे डिस्कस करते हैं कि ligaments, what are the ligaments of the shoulder joint? two ligament, it is a capsule, synovial joint में capsule जरूर होता है, and we have a capsule here which covers the shoulder joint in all the direction, चारों direction में, आगे पीछे ऊपर नीचे चारों direction में, it is covering this joint, okay? Then accessory ligaments में क्या है कि glenoid fossa से humerus तक joints ligaments जाते हैं, these are the glenohumeral ligaments, एक ligament transversely lie करता है, कहाँ पर करता है उसको अभी देखते हैं, transverse humeral ligament, then from the coracoid process to the humerus, it is the coracohumeral ligament or glenoid labrum itself, it is one of the constituents of the ligaments. So ye sari cheeze hame discuss karni hai, and secondary socket, coracoacoumal arch kaise banti hai, hum usko bhi discuss karte hain. Capsular ligament, you can see here, मैं इस फिगर में भी आपको दिखाऊं, ये पूरा कैप्सुलर लिगामेंट है, ये आपका कोरिकोह्यूमरल लिगामेंट है, ये ट्रांसवर्स ह्यूमरल लिगामेंट है, ये आर्च बन रही है, ये ग्लिनोह्यूमरल लिगामेंट्स है, ये एक एक करके डिस्कस करते हैं हम। नाउ सी हियर, ये कैप्सूल, कैप्सूल जो है इट इज अटैच टू द सर्कमफ्रेंस ऑफ द ग्लिनोइड कैविटी बियॉन्ड द ग्लिनोइड लेब्रम, लिगामेंट या लेब्रम, कैसे कि आप देखिए यहां पर ये ग्लिनोइड फोसा इसके मार्जिन पे, इसके मार्जिन पे कैप्सूल अटैच है, ये मार्जिन पे, ठीक है। ग्लिनोइड लेब्रम जहां पर अटैच है, मैं इसको आपको इस तरह से समझाऊं कि ये ग्लिनोइड लेब्रम है,
साइड व्यू से. ये गिलिनॉइड डेब्रम अगर यहां पर मार्जिन पे अटैच होता है गिलिनॉइड फोसा के, तो कैप्सूल इससे थोड़ा सा मीडियली जाएगा और इधर अटैच होगा. अगर कैप्सूल यहां पर अटैच है और लेब्रम यहां पर अटैच है, तो कैप्सूल यहां पर अटैच होगा, क्योंकि कैप्सूल लेब्रम को भी कवर करता है. कैप्सूल उसके, लेब्रम जो है कैप्सूल के अंदर होता है, और कैप्सूल का काम क्या है कि ज्वाइंट कैविटी को क्लोज करना ताकि साइनोवियल फ्लूइड बाहर ना निकले. ज्वाइंट कैविटी को क्लोज करना, ओके. एंड दिस कैप्सुलर फाइबर, दिस कैप्सुलर फाइबर्स दे आर ट्रांसवर्स, दे एक्सटेंड फ्रॉम द ग्लेनॉइड मार्जिन ऑफ द ग्लेनॉइड फोसा टुवर्ड्स द हेड और नेक ऑफ द ह्यूमरस. यू कैन सी हियर, ये यहां तक, एंड दे आर अटैच्ड टू द नेक ऑफ द ह्यूमरस. इस नेक में, दिस इज कॉल्ड एज एनाटॉमिकल नेक. एनाटॉमिकल नेक क्यों? क्योंकि स्ट्रक्चरली इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कैप्सूल ऑफ द शोल्डर जॉइंट इज अटैच्ड ओवर हियर. कैप्सूल अटैच है क्योंकि, तो स्ट्रक्चर अटैच है, तो स्ट्रक्चरली ये नेक इंपॉर्टेंट है, इसीलिए इसको कहते हैं स्ट्रक्चरल नेक या स्पेशली एनाटॉमिकल नेक. दिस इज एनाटॉमिकल नेक, ओके. तो कैप्सूल के फाइबर्स जो अटैच है मार्जिन ऑफ द ग्लेनॉइड फोसा से, वो ट्रांसवर्सली गोइंग टू बी अटैच टू द दिस एनाटॉमिकल नेक ऑफ द ह्यूमरस, ओके. ये देखिए, ये कैप्सुलर फाइबर्स हैं. दे आर थिक अबव एंड बिलो, बिलो एंड अबव थिक है. बिलो ज्यादा थिक होंगे क्योंकि ये आगे डिस्कस करते हैं, तो वो सपोर्ट करते हैं शोल्डर ज्वाइंट को इंफीरियरली, ओके. सो लूज एंड लेग्स. अब ये एक चीज और आप देखें कि कैप्सूल थिक है क्योंकि इसको सपोर्ट करना है, क्योंकि ये मोस्ट मोबाइल ज्वाइंट ऑफ द बॉडी है. और फिर वही बात मैं कहूंगा कि मोबिलिटी इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द स्टेबिलिटी. ज्यादा मोबाइल है तो लेस स्टेबल है, चांसेस हैं कि ये जल्दी डिस्प्लेस हो जाए. तो जल्दी डिस्प्लेस हो जाए तो इसका मतलब है कि इसको बहुत सी सपोर्ट्स चाहिए. वन ऑफ दोज सपोर्ट्स, उन सपोर्ट में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ये है कि कैप्सूल इज थिक, स्पेशली अबव एंड बिलो इट इज थिक, बट इट इज लूज एंड लेग्स, स्ट्रेचेबल है, लूज है. बोन्स दे माइट बी सेपरेटेड फ्रॉम ईच अदर. उसको ह्यूमरस को आप खींचे 1 inch तक उसको जुदा कर सकते हैं ग्लेनॉइड फोसा से, कैप्सूल नहीं टूटेगा. है थिक क्योंकि सपोर्ट चाहिए, मगर लूज इस वजह से क्योंकि मोबिलिटी यहां पर ज्यादा है. अगर कैप्सूल लूज नहीं होगा तो मोबिलिटी कैसे होगी? ज्यादा मोबाइल है ज्वाइंट तो ज्यादा लूजनेस, लैक्सनेस ऑफ दिस कैप्सूल हियर. तो ठीक तो है मगर लूज और लैक्स है, ठीक है. बट सम ओपनिंग्स लाइंग और जहां से साइनोवियल फ्लूइड मेम्ब्रेन के फोल्ड्स बाहर निकलते हैं, जिनको बर्सा कहते हैं. बर्सा इज व्हाट एक्चुअली, बर्सा इज द बैग ऑफ द साइनोवियल फ्लूइड. द साइनोवियल मेम्ब्रेन अपना फ्लूइड लेके बाहर भी निकल सकती है इससे. So, three openings. Anteriorly, two openings are below Corocat process between the synovial membrane of the joint and bursa beneath the tendon of the subscapular muscle. Ab isko discuss, asal mein ye hota hai ki subscapular muscle aage padi hoti hai, wo strike na kare joint ke saath, means ke capsule ke saath. तो सबस्क्रिपुलर मसल आगे की तरफ यहां पर पड़ी है, उसके और कैप्सूल के बीच में जो है बर्सा पड़ा होता है. इट इज एक्चुअली द बैग ऑफ द साइनोवियल फ्लूइड. दो ट्यूबरोसिटीज, ग्रेटर और लेसर ट्यूबरोसिटीज के बीच में जो है यहां पर ये बर्सा, ये देखें, ये गैप है. यहां से बाइसेप का टेंडन पास हो रहा है और पोस्टीरियरली भी इसी तरह से, which is not constant. अब ये joint
क्योंकि ज्यादा मोबाइल है तो फिर लेस स्टेबल है, तो फिर इसको सपोर्ट चाहिए इन ऑल द डायरेक्शन. देर आर द मसल्स विच वी से रोटेटर कफ मसल्स, छोटी छोटी मसल्स होती हैं जिनको हम रोटेटर कफ मसल्स कहते हैं. सुपीरियरली हमारे पास सुप्रा स्पाइनेटस है और इंफीरियरली लॉन्ग एंड ऑफ द ट्राइसेप है. पोस्टीरियरली टेंडन ऑफ द इंफ्रा स्पाइनल आर्टरी इज माइनर, ये भी रोटेटर कफ मसल्स है, सुप्रा स्पाइनेटस भी है. एंड एंटीरियर टेंडन ऑफ द सबस्क्रिपुलर, ये भी रोटेटर कफ मसल्स है. पार्ट वन स्क्रिपुलर मसल्स का मैंने अपलोड कर दिया, पार्ट टू में रिकॉर्ड करके वो भी अपलोड कर दूंगा, जिसमें आपकी मसल्स हैं छोटी छोटी मसल्स अटैचिंग स्क्रिपुला विद द ह्यूमरस. तो ये जो मसल्स हैं एक्चुअली इन ऑल द डायरेक्शन एक्सेप्ट द लॉन्ग एंड ऑफ द ट्राइसेप, ये रोटेटर कफ में नहीं आती, मगर ये है, ये दीज मसल्स दे आर सपोर्टिंग द शोल्डर ज्वाइंट इन ऑल द डायरेक्शन. ऊपर से आपकी सुप्रा स्पाइनेटस है, नीचे से लॉन्ग एंड ऑफ द ट्राइसेप है. पोस्टीरियरली हमारे पास जो है टीरीज माइनर और इंफ्रा स्पाइनेटस, और एंटीरियरली हमारे पास सब स्केपुलरिस. ये चारों डायरेक्शन में ये मसल्स है जो इसको सपोर्ट करती है शोल्डर ज्वाइंट को, क्योंकि हमें सपोर्ट तो चाहिए ना. अब देखिए ये जो हमारा हमारे जो लिगामेंट्स है, मैं आपको बता रहा हूं, कैप्सूल मैंने आपको बताया गिलिनो, ये कैप्सूल के जो फाइबर्स एंटीरियरली दे आर थिकेंड, एंटीरियर फाइबर्स ऑफ द कैप्सूल दे आर थिकेंड स्पेशली टू फॉर्म थ्री ट्रांसवर्स बैंड्स, गिलिनॉइड फोसा से लेके ह्यूमरस तक थ्री ट्रांसवर्स बैंड्स, इनको कहते हैं गिलिनो ह्यूमरल लिगामेंट. हालांकि गिलिनो ह्यूमरल लिगामेंट कोई सेपरेट लिगामेंट नहीं है, दे आर द पार्ट ऑफ द कैप्सूल, बट दे आर थिकेंड पोर्शन ऑफ द कैप्सूल लुक्स लाइक टू बी सेपरेटेड, वो ऐसे नजर आ रहा है जैसे वो सेपरेट है. तो वो ट्रांसवर्स फाइबर्स वो जो है कैप्सूल के एंटीरियरली थिकेंड टू फॉर्म थ्री बैंड्स, दीज आर द गिलिनो ह्यूमरल लिगामेंट, सुपीरियर मिडिल और इंफीरियर गिलिनो ह्यूमरल लिगामेंट. उसके अलावा अनदर वेरी इंपॉर्टेंट लिगामेंट विच इज सुपीरियर सपोर्ट टू द शोल्डर ज्वाइंट विच एक्सटेंड फ्रॉम द रूट ऑफ द कोरोकार्ड प्रोसेस, कोरोकार्ड प्रोसेस के रूट से इट इज अटैच्ड टू द ग्रेटर अपर पार्ट ऑफ द ग्रेटर ट्यूबरकल. This one reddish. This is called as, because it is extending from the coracoid process to the humerus, it is called as coracohumeral ligament. It is superior support to the shoulder joint. Another ligament lying between the two tubercles, ye greater tubercle, ye lesser tubercle, between two tubercles. Transverse ligament between two tubercles. So, dono tubercle humerus ka part hai. तो इसीलिए ये ट्रांसवर्सली लिगामेंट लाई करता है बिटवीन टू ट्यूबरकल, इट इज कॉल्ड एज ट्रांसवर्स ह्यूमरल लिगामेंट, ट्रांसवर्स ह्यूमरल लिगामेंट. ओके, एंड देन एक्रोमन प्रोसेस और कोरोकार्ड प्रोसेस के बीच में एक लिगामेंट लाई करता है बिटवीन कोरोकार्ड प्रोसेस एंड एक्रोमन प्रोसेस, दिस इज कॉल्ड एज कोरेको एक्रोमियल लिगामेंट. और कलेक्टिवली कोरोकोर प्रोसेस, एक्रोमन प्रोसेस और कोरेको एक्रोमियल लिगामेंट, तीनों को कलेक्टिवली तीनों को मिला के कहते हैं कोरेको एक्रोमियल आर्च, दिस इज कोरेको एक्रोमियल आर्च. इट इज, इसके दो काम है कोरेको एक्रोमियल आर्च के. एक तो ये सुपीरियर सपोर्ट शोल्डर ज्वाइंट को देती है, क्योंकि शोल्डर ज्वाइंट को सुपीरियर सपोर्ट ज्यादा चाहिए, क्योंकि थ्रस्ट फोर्सेस, पुशिंग फोर्सेस नीचे से ज्यादा आती है जो पुश करती हैं ह्यूमरस को सुपीरियरली, तो सुपीरियर डिस्प्लेसमेंट चांसेस होते हैं. नेचर ने सुपीरियर सपोर्ट बहुत ही ज्यादा दिए, कुछ और आगे डिस्कस करेंगे. तो वन ऑफ दोज इंपॉर्टेंट सपोर्ट्स, एक तो कोरेको ह्यूमरल लिगामेंट मैंने आपको बताया, एक सुप्रा स्पाइनेटस मसल का टेंडन बताया, वन ऑफ दोज इज द कोरेको एक्रोमियल आर्च, कोरेको प्रोसेस
acromion process और coracoacromial ligament is coracoacromial arch, ये superior support का काम करती है. और दूसरा काम coracoacromial arch का ये है कि along with these fibrous bands, ligaments और capsule, ये एक और socket, बड़ा सा socket provide करती है ताकि ये जो है पूरे का पूरा शोल्डर ज्वाइंट अकोमोडेट हो सके. बड़ा एक सॉकेट, देखें ये बड़ा एक सॉकेट हो गया ना, जिसमें ये अंदर ज्वाइंट अंदर आ गया, इसके ऊपर जैसे रूफ आ गई. जैसे अगर कोई हमारी गाड़ी बाहर खड़ी होती तो ऊपर से कोई कपड़ा ढांप के ऊपर से टांगते हैं कि इसको कवर हो जाए, तो ये नेचर ने ये पूरा ऐसे कपड़ा ऊपर से दिया है कि ये पूरा शोल्डर ज्वाइंट कवर हो जाए. दिस वन इज एक्ट, इट इज एक्टिंग लाइक ए सॉकेट फॉर दिस शोल्डर ज्वाइंट. ठीक है, एक तो सॉकेट प्रोवाइड करना, दूसरा सुपीरियर सपोर्ट प्रोवाइड करना, काम है इसका कोरेकोएक्रोमियल आर्च का. कोरेकोएक्रोमियल आर्च कैसे बनती है, कोरेकोएक्रोमियल प्रोसेस, एक्रोमियल प्रोसेस और कोरेकोएक्रोमियल लिगामेंट, ये तीनों मिलके. और ये लिगामेंट भी बड़ा सपोर्ट देता है इसको, क्योंकि जो थ्रस्ट फोर्सेस है वो वेट ट्रांसमिट करती है फ्रॉम अपर लिम टू द एक्सियल स्केलेटन. अपर लिम से वेट आया आपके स्केपुला पे, स्केपुला से वेट जाएगा क्लेविकल के लेटरल एंड पे, लेटरल एंड से जाएगा क्लेविकल के मीडियल एंड पे, और क्लेविकल मीडियल एंड जो है जहां पर स्टेनो क्लेविकुलर जॉइंट बनता है वो एक्चुअली वेट ट्रांसमिट कर रहा है फ्रॉम अपेंडिकुलर टू एक्सियल स्केलेटन. आपके स्टर्नम पे गया तो एक्सियल स्केलेटन पे आ गया वेट. तो जो स्केपुला से क्लेविकल पे वेट जाएगा, इट इज थ्रू दिस लिगामेंट व्हिच इज लाइंग बिटवीन द लेटरल एंड ऑफ द क्लेविकल एंड कोरेकोइड प्रोसेस. This is called as coracoclavicular ligament. इसके दो parts होते हैं, conoid part and trapezoid part. ये coracoclavicular ligament बहुत important ligament है during weight transmission from appendicular to axial skeleton. के अगर वे इतना strong होता है ये कि अगर weight transmit होना जा रहा है और pressure ज्यादा है तो बोन टूट सकती है क्लेविकल, देयर इज अ फ्रैक्चर ऑफ द क्लेविकल, मगर ये नहीं टूटेगा. क्लेक्टोरिक क्लेविकुलर लिगामेंट इतना स्ट्रांग है. और बोन कहां पर टूटेगी, के बोन जहां पर सिलेंडर है, मैंने क्लेविकल के हैं उसमें कहा था, वीडियो मैंने अपलोड की तो आपने सुना होगा उसमें है, के bone is thin and slender at the junction of medial two-third or lateral one-third. Lateral one-third or medial two-third का जो junction है, जहाँ पर ये coracoclavicular ligament की attachment खत्म होती है, तो वो junction होता है, तो जो pressure आया तो ये bone वहाँ से टूटेगी, ये ligament को कुछ नहीं होगा, ये इतना strong ligament है. चलिए आगे चलते हैं. ये देखिए, ये सारे ligament आपके capsule है, ये coracohumeral ligament है, ये कोरेको एक्रोमियल लिगामेंट है, कोरेकोइड प्रोसेस एक्रोमियन प्रोसेस और ये कोरेको एक्रोमियल लिगामेंट, ये तीनों मिलके कोरेको एक्रोमियल आर्च बना रही है. एक्रोमियोक्लेविकुलर जॉइंट बन रहा है जहां पर एक्रोमियोक्लेविकुलर लिगामेंट भी है. ये है आपका कोरेको क्लेविकुलर लिगामेंट, ये वाला दो पार्ट है इसके. मीडियल पे कोनोइड पार्ट होगा और लेटरल पे आपका ट्रेपीजॉइड पार्ट होगा. ठीक है, आप आगे देखिए, ये सब स्केपुलर बर्सा जो मैंने आपको बताया, सब डेल्टॉइड है, ये सब स्केपुलर बर्सा, ये सब स्केपुलर मसल है. इसके और कैप्सूल के बीच में फ्रिक्शन ना हो जाए मूवमेंट के दौरान, नेचर ने बर्सा दे दिया, फ्रिक्शन लेस एनवायरमेंट प्रोड्यूस हो गया. और ये सब डेल्टॉइड बर्सा, डेल्टॉइड के नीचे जो है. ठीक है, ये सारे लिगामेंट्स हैं आपके. ये एंटीरियर साइड से व्यू, एंटीरियर व्यू है, तो आप देखें कि यहाँ पर जो है ये जो एंटीरियर पोर्शन है, थिकन बैंड्स बन जाते हैं, दीज आर कॉल्ड एज गैलिनो ह्यूमरल लिगामेंट. दिस इज कोरेको ह्यूमरल लिगामेंट, ये सुप्रास्पाइनेटस का कोरेको ह्यूमरल लिगामेंट भी सुपीरियर सपोर्ट करता है जॉइंट को, और ये सुप्रास्पाइनेटस टेंडन ये भी सपोर्ट करता है. ये आपका कोरेकोएक्रोमियल लिगामेंट, कोरेकोइड प्रोसेस, एक्रोमियन प्रोसेस, ये पूरी की पूरी कोरेकोएक्रोमियल आर्च बन गई. ये आपका जो है कोरेको क्लेविकुलर लिगामेंट, जिसका मीडियली ये कोनाइड पार्ट और लेटरली ये आपका ट्रेपीजॉइड पार्ट. ठीक है, ये देखिए एंटीरियर जो बैंड्स बन रहे हैं, थिकन पोर्शंस ऑफ द कैप्सूल फॉर्मिंग द गिलिनो ह्यूमरल लिगामेंट, ये गिलिनॉइड फोसा से लेके ह्यूमरस तक जा रहे हैं, तीन बैंड्स बनते हैं. ये सुपीरियर रेडिश कलर,
और डार्क ब्लू कलर दिस इज द मिडिल गिलिनो ह्यूमरल लिगामेंट, और ये इंफीरियर गिलिनो ह्यूमरल लिगामेंट ये लाइट ब्लू कलर, ये तीन बेंड्स बन रहे गिलिनो ह्यूमरल लिगामेंट इसकी। एंड यू कैन सी हियर ये गिलिनोय लेब्रम है। गिलिनोय लेब्रम ये जो बाइसेप का टेंडन है जो सुप्रा गिलिनोय ट्यूबरकल से अराइज होता है लॉन्ग एंड ऑफ द बाइसेप, ये इनसाइड द कैप्सूल होता है। लॉन्ग एंड ऑफ द बाइसेप इनसाइड द कैप्सूल होता है और ओवर द शोल्डर जॉइंट, शोल्डर जॉइंट के ऊपर से क्रॉस करके फिर ये बिटवीन टू ट्यूबरकल्स वी हैव द बाइसेपिटल ग्रूव आर इंटर ट्यूबरकुलर सल्कस बिटवीन टू ट्यूबरकल्स, या बाइसेप पास होता है तो बाइसेपिटल ग्रूव इट पासिस थ्रू दिस और फिर कम्स आउट ऑफ द जॉइंट जॉइंट कैविटी। जॉइंट कैविटी के पहले अंदर होता है फिर बाहर निकलता है, बाहर जो निकलता है तो बिटवीन टू ट्यूबरकल्स ये जो बाइसेपिटल ग्रूव है इन दोनों के बीच में यहाँ पर गैप होता है, दिस गैप इज फिल्ड बाय ट्रांसवर्स फाइबर्स ऑफ लिगामेंट, दिस इज कॉल्ड एज ट्रांसवर्स ह्यूमरल लिगामेंट। ये जो लिगामेंट है यहाँ पर दिस इज कॉल्ड एज ट्रांसवर्स ह्यूमरल लिगामेंट, और इस ट्रांसवर्स ह्यूमरल लिगामेंट के साथ मिला हुआ है गिलिनो ह्यूमरल लिगामेंट, सुपीरियर गिलिनो स्पेशली सुपीरियर गिलिनो ह्यूमरल लिगामेंट इज फ्यूज्ड विद द ट्रांसवर्स ह्यूमरल लिगामेंट। यहाँ पर आप देखें इसको सपोर्ट करें तो ये गैप बना रहा है, गैप को फिल कर रहा है, और ये जो जो कैविट जो फोसा नॉच बन रही थी वो नॉच कन्वर्टेड हो गई फोरामेन में, फोरामेन के थ्रू ये बाइसेप का टेंडन पास हो गया। ठीक है, ये बाइसेप का टेंडन कोरिको ह्यूमरल लिगामेंट आपका, ठीक है, ये सुप्रा स्पाइनेटस का टेंडन है। अब इसकी सब स्केपुलर्स का टेंडन है, ये देखिए ये ट्रांसवर्स ह्यूमरल लिगामेंट, सॉरी ये है ट्रांसवर्स ह्यूमरल लिगामेंट, और यहां से ये मिलता है, ये सबस्केपुलर्स का टेंडन है यहां पर आ रहा है। सबस्केपुलर्स का टेंडन इस इसके साथ ट्रांसवर्स ह्यूमरल के साथ मिलेगा, सुपीरियर गिलिनो ह्यूमरल लिगामेंट भी मिलेगा, इसको सपोर्ट करेंगे क्योंकि इसके डीप में से बाइसेप का टेंडन पास होता है। ठीक है, चले आगे चलते हैं। And you can see this coracoacromial arch. ये देखिए ये supraspinatus का tendon है, ये bicep का tendon है। जी फरान, you can ask the question. Bicep का tendon superior support. ये देखें ये supraglenoid tubercle से arise हो गए passing over the head of the humerus और फिर ये बाहर आ रहा है through bicipital groove between two tubercles। ठीक है, एक तो ये superior support ये हो गई, दूसरा superior support आपकी ये supraspinatus tendon, superior support क्योंकि superior body pressure आता है thrust forces के, ये supraspinatus का tendon है, ये coracoacromial arch है। अच्छा, coracoacromial arch ये fibrous fibro osseous means के bones और fibrous, तो इसके और सुपरास्पाइनेटस टेंडन के बीच में फ्रिक्शन हो सकती है, तो इस फ्रिक्शन को बचाने के लिए नेचर ने यहाँ पर बरसा दे दिया, दिस इज कॉल्ड एज सब एक्रोमल बरसा, क्योंकि बिलो एक्रोमल है इसीलिए सब एक्रोमल बरसा। ठीक है, तो ये ऑल सुपीरियर सपोर्ट बाइसेप का टेंडन सुपरास्पाइनेटस टेंडन आपका जो है ये कोरिको एक्रोमल आर्च। देखिए यहां पर आप देख सकते हैं ये ग्लिनॉइड फोसा आपका, ये कार्टिलेज है जो इसको कवर कर रहा है, हाइलाइन कार्टिलेज यहां पर, ये ग्लिनॉइड लेब्रम है, ये कैप्सूल है, कैप्सूल जो है वो आप देखें कि कैप्सूल इज अटैच्ड ओवर द हेड ऑफ द ह्यूमर और नेक ऑफ द ह्यूमरस, एनाटॉमिकल नेक पे कैप्सूल अटैच होता है, चारों डायरेक्शन में होता है, नेक पे होता है, मगर मीडियल साइड इंफीरियर मीडियल साइड पे कैप्सूल और नीचे चला जाता है, नेक पे नहीं अटैच होता है, यहां पर जाके ये अटैच हो जाता है, थोड़ा नीचे अटैच हो जाता है। तो ये जब आर्म इज बाय द साइड तो ये एक फोल्ड नीचे बनता है जिसकी बड़ी इंपॉर्टेंस है, ये फोल्ड ये लटक रहा है नीचे कैप्सूल यहाँ पर मीडियल साइड पे। ठीक है, यहाँ पर आप देखिए ये फोल्ड बन रहा है आर्टिकुलर कैप्सूल पे, आपका ये सुपरास्पाइनेटस मसल है, ये सब एक्रोमेंट बरसा है, ये सारी चीजें आप देख सकते हैं यहाँ पर एक्रोमेंट प्रोसेस है।
ठीक है, इसमें भी वही सारा कुछ लिगामेंट्स दिख गए हैं, कोरिकोक्रमल लिगामेंट, कोरिकोक्लेविकुलर लिगामेंट, हम आगे चलते हैं, ये हमने देख ली है सारी चीजें। और ये रोटेटर कफ मसल्स जो इसको सपोर्ट करती है, आप देखें, यू कैन सी हियर, ये 1, 2, 3 ये तो गिलिनो ह्यूमरल लिगामेंट्स हैं, और इस गैप में से ये जो बरसा बनता है जो बाहर की तरफ आता है, ये सबस्केपुलरिस टेंडन है, ये सबस्केपुलरिस है, ये सुप्रास्पाइनेटस है, ये इंफ्रास्पाइनेटस है, और ये टीज माइनर है, ठीक है। और ये ज्वाइंट कैप्सूल है, ज्वाइंट कैप्सूल के ऊपर ही ये मसल्स होती है ना, ऑब्वियसली अंदर तो नहीं होंगी। अब आते हैं इसकी ब्लड सप्लाई पे, वी हैव नॉट मच टाइम। ब्लड सप्लाई कौन कौन सी जो है वो आर्टरीज करती है, तो यहाँ पर इसको जो इसके इनसर्किल करती है अपर एंड ऑफ द ह्यूमरस को, अपर एंड ऑफ ह्यूमरस को घूम के दो आर्टरीज आती हैं, एक एंटीरियर से आती है, एक पीछे से आती है, पोस्टीरियर से आती है। घूम के आना उसको कहते हैं सर्कमफ्लेक्स, और ह्यूमरस को घूम के आती है, इनसर्किल करती है, तो सर्कमफ्लेक्स ह्यूमरल आर्टरीज कहेंगे। एक एंटीरियर है तो एंटीरियर सर्कम्प्लेक्स ह्यूमरल, एक पोस्टीरियर है तो पोस्टीरियर सर्कम्प्लेक्स ह्यूमरल आर्टरी, दो आर्टरीज। उसके अलावा सुप्रास्केपुलर आर्टरी एक ब्रांच देती है इसको जॉइंट को, एंटीरियर सर्कम्प्लेक्स ह्यूमरल आर्टरी, पोस्टीरियर सर्कम्प्लेक्स ह्यूमरल आर्टरी, सुप्रास्केपुलर आर्टरी, और सर्कम्प्लेक्स स्केपुलर ब्रांच ऑफ द सबस्केपुलर आर्टरी। सबस्केपुलर आर्टरी भी एक आर्टरी है, उसकी एक ब्रांच है सर्कम्प्लेक्स स्केपुलर आर्टरी, वो भी वेनस ड्रेनेज एंड करस्पॉन्डिंग वेन्स, इसी के नाम की जो इन्हीं के नाम की वेन्स जो है उनमें वेनस ड्रेनेज है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। ये है एंटीरियर सर्कम्प्लेक्स ह्यूमरल आर्टरी, दिस वन, ये देखें, ये एंटीरियरली इसको इनसर्किल करती है अपर एंड ऑफ ह्यूमरस को, ये पोस्टीरियर से थोड़ा शेडो उसका नजर आ रहा है, पोस्टीरियर सर्कम्प्लेक्स ह्यूमरल आर्टरी, और दोनों आपस में आके मिलती है, ठीक है। ये है सुप्रास्केपुलर, यहाँ पर आर्टरी आती है सुप्रास्केपुलर आर्टरी, ये यहाँ पर आके सप्लाई करती है सुप्रास्केपुलर आर्टरी, ठीक है। और थोरैकोएक्रोमियल आर्टरी भी एक आर्टरी है, वो भी अपनी ब्रांचेस यहाँ पर भेजती है, एक्रोमियल और डेल्टॉइड जो अपनी ब्रांचेस देती है यहाँ पर, वो सप्लाई करती है, ठीक है। तो इस तरह से ये जो है, एंड देन वी सी हियर, ये सर्कम्फ्लेक्स स्केपुलर ब्रांच, ये वाली, ये सब स्केपुलर आर्टरी, ये सर्कम्फ्लेक्स स्केपुलर ब्रांच जो अपनी ब्रांच देती है, ये यहाँ पर एनास्टोमोसिस करती है अराउंड द स्केपुला, आपको बताया गया होगा सर्कम्फ्लेक्स स्केपुलर आर्टरी एनास्टोमोसिस अराउंड द स्केपुला में पार्टिसिपेट करती है, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टरी है। उसकी एक ब्रांच जाती है शोल्डर, ये यहाँ पर वो सप्लाई करती है, और ये पोस्टीरियर, ये पोस्टीरियर व्यू है, पोस्टीरियर सर्कम्फ्लेक्स ह्यूमरल आर्टरी, ये एंटीरियर सर्कम्फ्लेक्स ह्यूमरल आर्टरी, ये सप्लाई करती है यहाँ पर, ठीक है। नर्व सप्लाई क्या है शोल्डर ज्वाइंट की, लैटरल पेक्टोरल नर्व, व्हिच इज एक्चुअली द सप्लाइंग, उसकी जो मेजर उसका है वो पेक्टोरस मेजर को सप्लाई करती है, सुप्रास्केपुलर नर्व भी इसको सप्लाई करती है, और एक्सिलरी नर्व की पोस्टीरियर डिवीजन, एक्सिलरी नर्व की दो डिवीजन होती है, एंटीरियर पोस्टीरियर, इसकी पोस्टीरियर डिवीजन जो है वो आल्सो सप्लाइंग दिस शोल्डर ज्वाइंट, lateral pectoral nerve, suprascapular nerve and posterior division of the axillary nerve. ye scapular mechanism isko humeral scapular humeral mechanism isko jo hai kya hai ki scapular napalm was suspended from the clavicle by strong coracoclavicular ligament, strong coracoclavicular isko suspend kar raha hai, dekhiye na, assisted by the tone of the muscles, मगर सस्पेंड कौन कर रहा है, कोरिकोक्लेविकुलर लिगामेंट इतना स्ट्रांग है जो आपकी पूरी अपर लिम को सस्पेंड कर रहा है। व्हेन स्केपुला रोटेट्स ऑन द चेस्ट वॉल, सो द पोजीशन ऑफ द गिलिनॉइड फोसा इज अल्टर्ड, चेंज हो जाती है स्केपुला जब मूव करता है, रोटेट करता है तो उसकी पोजीशन चेंज होती है, एक्सिस ऑफ रोटेशन मे बी कंसीडर्ड टू पास थ्रू द कोरिकोक्लेविकुलर लिगामेंट, उसकी जो एक्सिस है वो पास होती है कोरिकोक्लेविकुलर लिगामेंट जिसके अराउंड, एक्सिस वो चीज है जिसके अराउंड कोई चीज घूमे, ठीक है, तो स्केपुला रोटेट होगा तो एक्सिस वो, मैं यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ आगे कोई फिगर होगी इंशाल्लाह। एब्डक्शन ऑफ द आर्म इन्वॉल्व्स रोटेशन ऑफ द स्केपुला एज वेल एज द मूवमेंट एट द शोल्डर ज्वाइंट। अब ये जो मैकेनिज्म बता रहा है वो ये बता रहा है कि फॉर एवरी 3 degrees ऑफ द
movement at the shoulder joint. Or 3 degrees movement of the abduction of the arm. अगर आपने आप humerus को उठाएं एक दो तीन तीन दफा उठाएं, मगर एक दो दो डिग्री जो है वो तो शोल्डर ज्वाइंट पे मूवमेंट होगी, आपका ह्यूमरस उठेगा। तीसरी डिग्री पे ह्यूमरस नहीं उठेगा, आपका स्केप्यूला मूव करेगा। मैंने आपको बताया था ना कि ये पार्ट ऑफ द शोल्डर गर्डल है और ये शोल्डर गर्डल ये जो है खुद मूव कर रही है, स्केप्यूला खुद मूव कर रहा है। तो सिर्फ ये नहीं है कि इस शोल्डर ज्वाइंट है क्या आर्टिकुलेशन बिटवीन द ह्यूमरस एंड द स्केप्यूला, तो सिर्फ ये नहीं है कि जैसे हिप ज्वाइंट पे अगर फीमर मूव करे तो हिप मूव नहीं करेगा, अगर हिप मूव करे तो फीमर मूव नहीं करेगा। मगर यहां पर क्या है कि शोल्डर जॉइंट पे ह्यूमरस मूव करेगा, उसके साथ साथ स्केप्यूला भी मूव करेगा। तो 3 डिग्री अगर मूवमेंट होगी तो 2 डिग्री तो ह्यूमरस मूव करेगा, 1 डिग्री जो है मूवमेंट ऑफ द स्केप्यूला होगी। ठीक है, अब जो मूवमेंट यहाँ पर शोल्डर जॉइंट में होती है, फ्लेक्शन एक्सटेंशन एडक्शन अबडक्शन मीडियल लेटरल रोटेशन एंड सर्कमडक्शन, कॉम्बिनेशन ऑफ ऑल मूवमेंट इज द सर्कमडक्शन। तो फ्लेक्शन एक्सटेंशन एडक्शन अबडक्शन और मीडियल लेटरल रोटेशन, इनमें एक तो हम प्लेन देखते हैं, दूसरा हम देखते हैं एक्सिस। फ्लेक्शन एक्सटेंशन जो है वो होती है आपके मीडियन प्लेन पे और एक्सिस होती है ट्रांसवर्स एक्सिस। एडक्शन अबडक्शन आपकी होती है कोरोनल प्लेन पे, एक्सिस अगेन ट्रांसवर्स एक्सिस मगर एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस। मीडियल एंड लेटरल रोटेशन जो होती है वो होती है आपकी ट्रांसवर्स प्लेन पे और जो एक्सिस होती है वो होती है वर्टिकल एक्सिस। नाउ यू कैन सी देख दिस, ये फ्लेक्शन आगे की तरफ ले जाए या पीछे की तरफ ले जाए तो आपका मीडियन प्लेन यहाँ पर आएगा मीडियन प्लेन पे, और जो एक्सिस होगी क्योंकि आगे पीछे ऐसे मूव करते हैं तो एक्सिस आपकी ट्रांसवर्स एक्सिस होगी, उस एक्सिस पे होगा। एडक्शन और अबडक्शन ये कौन सा प्लेन है जो बॉडी को दो हिस्सों में डिवाइड करे आगे और पीछे, उसी प्लेन पे इधर से इधर तक ये कोरोनल प्लेन आएगा ना, उस प्लेन पे मूवमेंट उस प्लेन पे हो रही है, प्लेन और एक्सिस में फर्क है। मगर जो आपका एक्सिस है, एक्सिस वो है जिसके राउंड अबाउट कोई चीज घूमे तो आप इससे आगे से पास करें एक्सिस पीछे निकल जाए तो ये ट्रांसवर्स एक्सिस है, मगर स्पेशली एंटीरियर से पोस्टीरियर आएगी तो एंटीरियर पोस्टीरियर एक्सिस है। इसी तरह मीडियल लेटरल रोटेशन आप या इस तरफ लेके आ रहे हैं या इस तरफ लेके आ रहे हैं तो आपका जो प्लेन है वो ट्रांसवर्स प्लेन है, उस पर मूवमेंट हो रही है और आपकी जो एक्सिस है ये देखें वर्टिकल, क्योंकि इसके राउंड अबाउट आप घुमा रहे हैं या इस तरफ घुमा रहे हैं या इस तरफ, राउंड अबाउट वर्टिकल एक्सिस। और सर्कमडक्शन ये देखें कॉम्बिनेशन ऑफ ऑल मूवमेंट्स, आपकी पहले फ्लेक्शन फिर एडक्शन फिर एक्सटेंशन फिर अबडक्शन, फ्लेक्शन एडक्शन अबडक्शन एक्सटेंशन अबडक्शन। ठीक है, तो ये कॉम्बिनेशन ऑफ ऑल मूवमेंट्स दिस इज कॉल्ड एज द सर्कमडक्शन। अब ये इसकी मैं डिटेल में ज्यादा नहीं जा रहा क्योंकि वी हैव नॉट मच टाइम, व्हिच मसल्स दे आर प्रोड्यूसिंग दीज मूवमेंट्स। तो आप आपकी जो फ्लेक्शन है, फ्लेक्शन अबाउट 90 डिग्रीज पे जो हो जाती है व्हिच इज फॉर्मड बाय द एंटीरियर फाइबर्स ऑफ द डेल्टॉइड। अब आगे की तरफ जो है पेक्टोर स्पेशली पेक्टोरस मेजर, बाइसेप आगे की तरफ है, कोरिकोब्रेकुलस आगे की तरफ है, तो ये आपकी ये कुछ मसल्स हैं पेक्टोरस मेजर स्पेशली फ्लेक्सर है, उसके बाद फिर बाइसेप्स कोरिकोब्रेकुलस एंटीरियर फाइबर्स ऑफ द डेल्टॉइड दे ऑल आर द फ्लेक्सर्स। इट अकर्स अबाउट एट 90 डिग्रीज। एक्सटेंशन ज्यादा पीछे नहीं देखे जा सकते, 45 डिग्रीज पे होती है। इट इज कॉज्ड बाय लैटिसमस डॉर्सी, मैंने आपको प्रीवियस उसमें लेक्चर में बताया था कि लैटिसमस डॉर्सी इज कॉजिंग द एक्सटेंशन, और पीछे की तरफ एक और मसल है टीज में पीछे से आगे की तरफ आती है एंड पोस्टीरियर फाइबर्स ऑफ द डेल्टॉइड स्पेशली लैटिसमस डॉर्सी इज अ मेजर एक्सटेंसर, बाकी टीज इज मेजर या पोस्टीरियर फाइबर्स ऑफ द डेल्टॉइड वो माइनर एक्सटेंसर्स हैं। ठीक है, देन लेटरल रोटेशन अगेन अबाउट 40 टू 45 डिग्रीज पे ये होती है लेटरल रोटेशन।
दिस लेटरल रोटेशन इज कॉज्ड बाय, मैंने आपको बताया था कि व्हाटएवर द मसल्स व्हिच आर अटैच्ड टू द पोस्टीरियर टू द अपर एंड ऑफ द ह्यूमरस, पोस्टीरियर टू द अपर एंड ऑफ द ह्यूमरस पे जो भी मसल्स अटैच होंगी दे ऑल आर द लेटरल रोटेटर्स, और एंटीरियर टू द अपर एंड ऑफ द ह्यूमरस पे जो भी मसल्स अटैच होंगी दे ऑल आर द मीडियल रोटेटर्स। तो अपर एंड ऑफ द ह्यूमरस पे पोस्टीरियर पे जो मसल्स अटैच हैं वो है टीरीज माइनर है, इंफ्रास्पाइनेटस है, एंड वी हैव द पोस्टीरियर फाइबर्स ऑफ द डेल्टॉइड। ये तीनों जो है ऑल थ्री दे आर द लेटरल रोटेटर्स, इंफ्रास्पाइनेटस, टीरीज माइनर एंड पोस्टीरियर फाइबर्स ऑफ द डेल्टॉइड। मीडियल रोटेशन अपर एंड ऑफ द ह्यूमरस पे जो एंटीरियर मसल होंगे, मीडियल रोटेशन थोड़ी ज्यादा हो जाती है 55 डिग्रीज तक हो जाती है, लेटरल 40 to 45, मीडियल 55, थोड़ी ज्यादा होगी। एंड इट इज परफॉर्म्ड बाय अपर एंड ऑफ द ह्यूमरस पे। एंटीरियर पे क्या अटैच होता है आप देखें, एंटीरियर पे आपका एक जो है लेसर ट्यूबरकल है, बाइसेपिटल ग्रूव है, तो वी हैव द सबस्क्रिपुलरिस मसल, वी हैव द पेक्टोरिस मेजर, टीरीज मेजर और लेटिसस डॉर्सी। ये तीनों मसल्स जो है, चारों मसल्स बल्कि सबस्कैपुलरिस, लेटिसस डॉर्सी, टीरीज मेजर एंड पेक्टोरिस मेजर एंड एंटीरियर फाइबर्स ऑफ द डेल्टॉइड, ये पांच। पेक्टोरिस मेजर का मेन नाम सॉरी यहाँ पर नहीं है, पेक्टोरिस मेजर इज आल्सो मीडियल रोटेटर। तो ये मीडियल रोटेशन इज कॉज्ड बाय दिस। ओके, देन द सर्कमडक्शन, सर्कमडक्शन तो कॉम्बिनेशन ऑफ ऑल मूवमेंट, इसमें भी सारी चीजें सारी मसल्स आ जाती है। तो आप देख सकते हैं ये कि फ्लेक्शन आप इसको आगे की तरफ लेके आए, एक्सटेंशन पीछे की तरफ लेके आए, ये हाइपर एक्सटेंशन और ज्यादा पीछे ले गए। एबडक्शन, यू आर टेकिंग आर्म अवे फ्रॉम द मीडियन प्लेन, एबडक्शन टूवर्ड्स द मीडियन प्लेन, दिस इज एडक्शन, ये है कॉम्बिनेशन। अच्छा, लेटरल रोटेशन आप देखिए, ये लेटरली रोटेट करा रहा है और ये घूम के उस तरफ जा रही है लेटरल रोटेशन, ये घूम के इस तरफ आ रही है, ये मीडियल रोटेशन है, ठीक है। एंड दिस इज कॉम्बिनेशन ऑफ आर्म, पूरी आर्म को आप ऐसे घुमाए, इस तरह घुमाए या इस तरह घुमाए, दिस इज सर्कमडक्शन, ठीक है। तो ये कुछ इसके जो है वो अब्डक्शन में एक स्पेशलिटी ये है, अब्डक्शन में फिर ओवरहेड अब्डक्शन, क्या होता है आप देखिए, मैंने आपको बताया था ना कि 3 degrees परफॉर्म बाय ह्यूमरस, 2 degree 1 degree परफॉर्म बाय द स्कैपुला, तो ये देखिए ओवरहेड अब्डक्शन हो रही है, 180 degrees पे अब्डक्शन हो गई, उसमें 120 degrees performed by the humerus at shoulder joint, 60 degrees are performed by the rotation of the scapula, scapula ये जो कि dotted line देखें, जो यहाँ ऐसे पड़ा हुआ था वो move होके ऐसे हो गया, तो scapula भी खुद part of the shoulder girdle, ये खुद भी move कर रहा है, सिर्फ ये नहीं कि movement is shoulder joint पे हो रहा है, scapula move कर रहा है। अब इसमें क्या होता है कि जो overhead abduction आपकी होती है, उस overhead abduction में पहले जो इनिशिएट होता है 15 टू 30 डिग्रीज तक वो सुप्रास्पाइनेटस करती है, उसके बाद फिर 30 डिग्री से 90 डिग्रीज तक वो आपकी करती है डेल्टॉइड मसल, पहले जो इनिशिएट किया वो सुप्रास्पाइनेटस ने, फिर 90 डिग्रीज तक आपकी डेल्टॉइड मसल, उसके बाद 90 से ऊपर नहीं जाएगा, 90 से ऊपर अब जाना है तो फिर अपर एंड लोअर फाइबर्स ऑफ ट्रेपीजियस, मैंने आपको बताया था, एंड लोअर फाइबर्स ऑफ द सेरेटस एंटीरियर, ये तीनों मिला के वो घुमाएंगे स्कैपुला को इस तरफ, ये देखिए आप डायरेक्शन देखिए स्कैपुला कैसे घूम रहा है, ऊपर से ऐसे ऐसे और यहाँ से ये ऐसे नीचे आ रहा है, सेरेटस एंटीरियर उसको ऐसे लेके, तो स्कैपुला पूरा का पूरा इस तरह से मूव हो गया। अब ये ऊपर उठ गई क्योंकि ग्लेनोइड फोसा को हेड ऑफ ह्यूमरस को फेस करना है, तो हेड ऑफ ह्यूमरस जब ऐसे मूव होगा तो स्कैपुला भी ऐसे मूव होगा, तो ये ऊपर उठ के ये जो है ओवरहेड एब्डक्शन फ्रॉम 90 टू 120 डिग्रीज इज परफॉर्म्ड बाय अपर एंड लोअर फाइबर्स ऑफ ट्रेपीजियस एंड लोअर फाइबर्स ऑफ द सेरेटस एंटीरियर मसल, ओवरहेड एब्डक्शन। अब यहां पर देखें, ये आपकी फ्लेक्शन हो रही है, ह्यूमरस आगे जा रहा है, ये पीछे जा रहा है, ये एक्सटेंशन हो रही है,
ये ह्यूमरस बाहर की तरफ जा रहा है, ऊपर ये एबडक्शन हो रही है, ये एडक्शन हो रही है, ये देखें इस तरफ मूव कर रहा है तो ये लेटरल रोटेशन ह्यूमरस की हो रही है, इस तरफ मूव कर रहा है तो ये मीडियल रोटेशन हो रही है। ठीक है, स्टेबिलिटी, क्योंकि ये मोस्ट मोबाइल ज्वाइंट अब जब बॉडी है तो मोस्ट लायबल टू बी डिस्प्लेस, ये जल्दी डिस्प्लेस हो जाता है, सबसे जो है मोस्ट कॉमनली डिस्प्लेस ज्वाइंट इन द बॉडी इज द शोल्डर ज्वाइंट। तो उसके स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने के लिए आपके जो आप रोटेटर कफ मसल्स है, जो आपको मैंने बताया सबस्क्यूलर सुप्रास्पाइनेटिस इंफ्रास्पाइनेटिस, ऊपर से आपको कोरोक्रैकल आर्च है, बाइसेप का टेंडन ऊपर से सपोर्ट कर रहा है, नीचे से आपके लॉन्ग लेग ऑफ ट्राइसेप व्हिच इज अराइजिंग फ्रॉम द इंफ्राग्लिनर ट्यूबरकल, और आपका कैप्सूल थिक है, दो लूज बट थिक है, वो भी सपोर्ट करता है। ठीक है, मगर लीस्ट सपोर्ट जो है वो इंफीरियरली है, इंफीरियरली सिर्फ लॉन्ग लेग ऑफ ट्राइसेप है। तो ज्यादातर जो डिस्प्लेसमेंट होती है कॉमनली डिस्प्लेसमेंट होती है शोल्डर ज्वाइंट की, इट इज इंफीरियर डिस्प्लेसमेंट, इंफीरियर डिसलोकेशन जो है वो कॉमन है। ठीक है, ये देखें सुपीरियर सपोर्ट आपका कोरोक्रैकल आर्च लिगामेंट एंड ये कोरोक्रैट प्रोसेस सैक्रमेंट प्रोसेस, आप देख सकते हैं ये कोरोक्रैकल आर्च किस तरह से बनी, ये ऊपर से देखें कोरोक्रैकल आर्च कोरोक्रैट प्रोसेस सैक्रमेंट प्रोसेस और ये कोरोक्रैकल लिगामेंट, ये है कोरोक्रैकल आर्च। ठीक है, ये रोटेटर कफ मसल्स किस तरह से सराउंड कर रही है उसको, आगे सबस्क्रिपुलर ऊपर से सुप्रास्पाइनेटस इंफ्रास्पाइनेटस टेरिस माइनर पीछे से। ठीक है, ये देखिए इसको सराउंड कर रही है ये चारों मसल्स रोटेटर कफ, और इनफीरियरली ये यहाँ पर जो है लॉन्ग एंड ऑफ ट्राइसेप होता है, ये मसल्स जो सराउंड करती है बाइसेप है ट्राइसेप है और ये पेक्टोरस माइनर, ये भी ये सारी इनको सप्लाई करती है, पेक्टोरस माइनर होल्ड करके पोजीशन रखती है, स्कैपुला की सेरेटस एंटीरियर इस तरह से होल्ड करके रखती है, ये देखिए ये लॉन्ग एंड ऑफ ट्राइसेप, ये इंफीरियर इंफ्राग्लिनर ट्यूबरकल से अटैच होता है इस तरह से। ठीक है, ये देखिए डिस्प्लेसमेंट नॉर्मल एनाटॉमी ये है, एंटीरियर डिसलोकेशन हो सकती है, पोस्टीरियर डिसलोकेशन होती है सकती है, इंफीरियर डिसलोकेशन हो सकती है, सुपीरियर पे तो बहुत ज्यादा सपोर्ट है, बहुत ही मुश्किल होता है सुपीरियर डिसलोकेशन, तो कॉमनली जो है वो इंफीरियर डिसलोकेशन है। ठीक है, उसका रीजन क्या है कि ग्लेनॉइड फोसा छोटी है, हेड ऑफ ह्यूमरस बड़ा है। ठीक है, ये इंफीरियर डिसलोकेशन है, ये एंटीरियर डिसलोकेशन है और ये पोस्टीरियर इस तरफ निकल गया हेड, एंटीरियर इस तरफ निकल गया, इंफीरियर जो है थोड़ी सी आर्म अबडक्टेड है और लेटरली रोटेटेड है, प्रेशर आ गया तो ये नीचे चला गया हेड। ठीक है, ये आप देख सकते हैं ये पोस्टीरियर डिसलोकेशन एंटीरियर डिसलोकेशन और ये इंफीरियर डिसलोकेशन, यहाँ पर ये डिसलोकेशन ये भी। ठीक है, तो ये आप ये देखिए कोरोक्रैकल आर्च है यहाँ पर, ये सब सबक्रैकल बरसा है जो प्रिवेंट करता है यहाँ पर, मैं जो है ये कुछ क्लिनिकल का फ्रोजन शोल्डर फ्रीज हो जाता है। एक्चुअली क्या है कि पेन जो ग्रेजुअली इंक्रीज हो डिसअपीयर विद इन 6 मंथ्स, स्टिफनेस हो जाएगी, पेन हो जाएगा स्टिफनेस हो जाएगी, आप मूव नहीं कर सकेंगे शोल्डर को। ठीक है, जब पेन सबसाइड होगा तो स्टिफनेस हो जाएगी, जो और पैसिव और एक्टिव मूवमेंट से स्टिफनेस हो जाएगी तो मूवमेंट की रिस्ट्रिक्शन हो जाएगी, पहले पेन होगा फिर स्टिफनेस हो जाएगी, दिस इज कॉल्ड फ्रोजन शोल्डर, फ्रीज हो जाए तो आप मूव नहीं कर सकते। डिस्ट्रोसिया डिलीवरीज के दौरान ये लाइफ थ्रेटनिंग इमरजेंसी होती है के सिफिलिक डिलीवरी मीन सिफिलिक मीन्स हेड डिलीवरी हो जाए तो क्या होता है कि उस पर अगर ट्रैक्शन दिया जाए, ये देखिए ये इसको खींच रहा है, जेनिटल ट्रैक्शन
चाहिए होती है कि डिलीवर करे बेबी को। अगर कोई इंफेक्शन हो जाए, फंस जाए यहां पर, तो जो एंटीरियर पार्ट शोल्डर, एंटीरियर पार्ट होता है, एंटीरियर शोल्डर होता है, वो फंस गया मैटरनल पेल्विस पे, तो ये हो जाते हैं शोल्डर डिस्ट्रोसिया। फिर वो डिसलोकेट हो जाता है, एबनॉर्मल शोल्डर हो जाता है। ठीक है, यहां पर आप देखें, तो फिर वो क्या करता है कि ये डिसलोकेशन होगी तो वो इंजरीज हो जाएगी आपके, जो स्पेशली नर्व्स हो जाएंगी, स्पेशली यहां से ब्रेकियल प्लेक्सस जा रहा है, उस पर प्रेशर आ जाए, उसकी इंजरीज हो जाएंगी, तो उसमें डिफरेंट कंडीशन हो सकती है। कॉमन कॉजेज ऑफ शोल्डर पेन, बाइसेप की टेंडन की टेंडिनाइटिस हो जाए, या यहाँ पर डेल्टॉइड में जो है टेंडिनाइटिस, टेंडिनाइटिस में इन्फ्लेमेशन, आइटिस जहाँ पर है इन्फ्लेमेशन ऑफ दैट, डेल्टॉइड की टेंडिनाइटिस हो जाए, उसमें जो है शोल्डर पेन हो जाता है। रोटेटर कफ मसल्स की किसी की भी इन्फ्लेमेशन हो जाए टेंडन की, उसमें जो है वो पेन हो जाता है। बाइसेप के, डेल्टॉइड की, रोटेटर कफ मसल्स की, जिसमें सब स्केपुलरिस, सुप्रास्पाइनेटस, इंफ्रास्पाइनेटस, सुपीरियर माइनर। ठीक है, सो दिस इज ऑल अबाउट द शोल्डर जॉइंट। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम